ज्यादा। पापा टी लाइट आई थी। वही जाओ मेरे साथ। मोटी मम्मा मम्मा से पकड़ लो, मम्मा से एक मन पकड़ लो। आज चलाना ना जो चलाना चला। वही जाओ। एक मिनट फोटो खा लो। वही तो ये चलाने लगा रॉकेट सीधा वाला। वही रॉकेट की बस। हैप्पी दिवाली। मेरे को सुनता ही नहीं पे आएगा। बथेरियाँ हैं जिन्हें हमारे चलो। अरे भैया अच्छा ऐसे करें। मोहित इधर पापा अभी रुको, इधर आओ, तेरे पीछे इधर आओ, इधर आओ। क्या सही है सही है सही है। जब तक मैं चलाता हूँ लगाओ लगाओ लगाओ। अनार तो रख। पापा दे मोहित आप ऐसे करो आप। इससे चलाओ इससे चलाओ। ओहो हाँ ऐसे। चल गई आपकी भी चल गई। चल जा ऊपर रखा ना, ऊपर रख। मोहित ये चला के ना उधर नहीं जाना, ठीक है, पटाखे के पास। चला चल अनार देना ना ये भी चलाना है ये। आदि चला तू पटाखे हैं जो चलाना चला। चला चला पीछे हो जा पीछे हो जा। पापा टूटते क्या ये कोबर पापा ले लो पापा चाचू ने रानी डब्बी रख ली मैं दो तीन अपने ऊपर ना आना। अनार चलाओ मोहित पीछे जाओ। चलाओ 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 मोहित पीछे जा। चलाओ भाई चलाओ। सही है दोनों पास चल रही है। मोहित पीछे हो जा बेटा। पटाखा भी बोल सा बाबा।
वीडियो बनाना इन्हें पटाखे उधर आयो हाँ हाँ ठीक है वो भी देखो अनार अनार वो पड़ा वहाँ पे भाई थोड़े उधर हो जाओ आदि थोड़ा उधर हो जाओ ये दूसरे वाला हाँ ये है चलो भाई पीछे जाओ हाँ नहीं होना था कुछ भी एक दौर तो रख के दे दिया यही वाले रख देंगे दूजी वाली जी पैराशूट दा आओ यही वाले रख देंगे दौर तो ठंडा होने दे बस मोहित गरम बहुत था चक्करी दो मुंडे नहीं तू पटाखे तो परे रह जो चला देना फिर परे होएगा सोच तू भी आ गई चला फिर आ जा चला ला मोहित आप चला लोगे क्या चक्री हाँ चला लूंगा मैं अच्छा ठीक है चल चला लूंगा जल्दी से पीछे हो ना ठीक है क्या जल्दी चला के ना पीछे हो ना जल्दी से चल चला पीछे हो मजा आया मोहित आदि अनार चला यार पटाखा बोल रहा हूँ मोहित लो हाँ आदि खड़े ठीक है आगे ना बुलाया पीछे इधर बोल रहा इधर जा वो खत्म है मैं तो अरे पीछे पटाखा बोल रहा था पटाखा था अरे इधर पटाखा बोल रहा था तो पहले एक जल्दी पहले एक जलन देकर फिर आया कर ऊपर रखे
ਫੇ ਕਰਦੀ ਫੇ ਆਇਓ ਦੀਦੀ ਆਦੀ ਤੈਨੂੰ ਤੇ ਨਾ ਕਰ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਪੈਂਦੇ ਆ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਕਰੋ, ਇੱਧਰ ਮੂੰਹ ਘੁਮਾਓ ਲੈਟ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ। ਹਾਂ ਇੱਦਾਂ ਕਰਨਾ। अच्छा अच्छा मैंने बता रहा था आए हाय आए हाय मेरे दादी खत्म हो गई कंपनी चक्कर ही पड़ी हो जा कंपनी ओ चक्कर ही ना जलाओ प्लीज पैराशूट बोलो भी कुछ मम्मा बोलो कुछ हम थक चुके हैं इसलिए बोल नहीं सकते लाल वाली फुल चढ़ी है वापस करती पहली बार तो किसी पता नहीं कितने पर किन दोस्तों पापा बोलो कुछ बोलो कुछ आज दिवाली है और हम सब दिवाली मना रहे हैं। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ बोलो आज दिवाली है, जी बोलो जी आज दिवाली है और हम सब दिवाली मना रहे हैं। हमारे साथ शर्मा जी हैं। दिवाली वाले दिन दिवाली मनाओगे होली थोड़ा मनाते हैं हमारा पैराशूट उड़ने के लिए तैयार हो रहा है। मोहित आप भी कुछ बोलो। सबको हैप्पी दिवाली तो बोल दो। हैप्पी ऊपर करके छट्टी दा है ऊपर करके ये किसी को उड़ाना नहीं आया तो प्लान फेल्ड हो गया, पैराशूट फट गया है। चाचू प्लीज हाँ ना चलाइयो। सोच चला लेते कोई नहीं। हाँ चला लियो चाचू, आज ना चलाइयो। चाचू हाँ आपने पैराशूट ਦਾ ਸਾਡਾ ਪਲਾਨ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਦੱਸੋ। मैडम प्लान हल्ले भी सक्सेसफुल होगा, हल्ले भी सक्सेसफुल ਉਹ ਤਾਂ फट गया है, हल्ले भी अलर्ट। वो तेरे पैर के पास था, वो बजा ही नहीं। हाँ ये वाला हाँ बेटे इधर मुँह करके, इधर मुँह करके, इधर मेरे वाल मुँह कर।
ਕਿੱਦਾਂ ਦੇਖਦੇ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਦੀਦਾ ਹੀ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਠੀਕ ਉੱਡ ਗਿਆ ਹਾਏ ਹਾਏ ਤੁਹਾਡਾ ਕਿੰਨੇ ਵੇਸਟ ਗਏ ਆ ਚੱਲ ਚਲਾएंगे ਚੱਲ ਚਲਾएंगे बिजली बम की थाली ओ यार की यार करता सी कितना छिलियो भैया पिछले लाएंगे मेरे पास अब मेरी बारी तो भाई लोगों 10 बज चुके हैं और खूब पटाखे चलाए, खूब मस्ती की हमने और अभी हम थक चुके हैं, बहुत पटाखे चलाए। अभी थोड़े से पटाखे और बचे हैं, थोड़े से कल चलाएंगे हम और थोड़े से चलाएंगे 15 दिन बाद जब गुरु नानक देव जी का बर्थडे होता है। हैप्पी दिवाली गाइस, राधे राधे, बाय।